Hello guys, welcome to my first vlog. So please whatever. रुको दिखाता हूँ मैं। टायर पंचर हुआ है, टायर पंचर हुआ है। सोचा आपदाओं का अवसर में बदला जाए व्लॉगिंग करके। देखिए कंटेंट क्रिएटर। इतना सारा समय नहीं, अभी ये निकाल ले बैठना पड़ेगा। ये देखो, ये रही स्टेपनी, मना गिना रहा है ये रही स्टेपनी। ये चलती है क्या? ये लगा और वो करते हैं। चल, अरे मेन चीज टायर तो भूल ही गए। टायर बन काट, इधर आ, इधर। ये देखिए लॉक है ना, इसको पहले निकालना पड़ेगा। इसको निकाल दो, रुक सरक जरा था। माइला तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। हे टो करायचं ते असं माहिती का? मेरे को लगा तू कर ले वैसे भी तेरे को। A few inches later. हर हर मैदान फतेह। सांगितलं रेकॉर्ड कर। यार निकल गया भाई, देखा? मेरे जैसा आईक्यू है क्या किसी का? टोनी स्टार्क लेवल आईक्यू है मेरा। अरे ये कितना है भाई, भाई कब से निकल रहा हूँ भाई? क्या बोल रहा है तू? कुछ भी मतलब। कहाँ निकल गया? फाइनली फाइनली निकल गया, फाइनली। ये अब टायर। तू बॉडी बिल्डिंग करता क्या फायदा? चल मेरे बाएं हाथ पे खेले, बाएं देखना है, देखना है। एक सेकंड रुक, एक सेकंड बंद कर ले कैमरा। अरे तू कैमरा नहीं रिकॉर्ड कर रही है। एक सेकंड रुक, बाएं हाथ पे खेले मेरे, देखना है। वहाँ से दूसरा हाथ भी लगा रहा है, ये देख लो देख लो। अरे नहीं लगा रहा। ये देखो ये देखो। अरे अरे जाने दे यार। हाँ। ये तो भूल ही गया। हाँ? चलो डिक्की लगा क्या? चल छोटू, चल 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 चल। लॉगिंग ही बंद कर दूंगा, फिर देख कैसा होगा। क्या दिमाग लगा रहे? अब ये पहली बात, ये थोड़ा ऊपर करना पड़ेगा। बराबर लगाओ। हाँ उसको ये जो घुमाने वाले को। हाँ हाँ। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना। देखा? और ढूम ढूम आवाज आ रहा है ना। ओहो, ऐसा रहता है इसके अंदर। अरे भूमि तय पडली। ये भूमि तय पडली। रेकॉर्डिंग करते लागला का? गाडी खराब झाली तर बदलून घ्यायची। बहुत ज्यादा पैसे है तेरे पास। अभी तो नहीं है। गाड़ी का पैसा तेरा बाप न्यू घ्यायची भरेगा। ना। गाड़ी का पैसा तेरा बाप भरेगा। हो गया फाइनली। अब देखते रिजल्ट। ऐसे रिजल्ट ये है। क्या कर रहा हूँ मैं? हाँ तो देखते हैं टायर पंक्चर क्यों हुआ था। ये देखो, तो अभी हम ये निकालेंगे। हाँ। अब ये था रीजन पंक्चर होने का। अब ये निकाले कैसे? निकालू क्या? या नहीं निकालू? जैसे टायर ट्यूबलेस है, निकाल लेते। क्या है इस? तो सामान लाया गया है जिससे हम निकालेंगे अपना ये। हाँ इससे देख,
इसने इतना काम करा दिया इस चीज़ ने। चलो इसे रखते हैं स्टोर करके पापा को दिखाने। ठीक है, अब सबसे हार्ड काम ये रखते हैं इसमें, फिर से तो हो गया फाइनली। हार्डेस्ट काम खत्म। अब इसका नहीं अभी हार्डेस्ट काम करो। अब देखो, अब इसे जूम कर, अब ये करते जाओ करते जाओ करते जाओ। ब्रो दिवाली देना ब्रो। अबे तुझे किस बात की दिवाली बे? तू क्यों 8 भाई? साल का है। तू क्या अपनी गर्लफ्रेंड को स्टार हाउस पे ले जाएगा? Six and a half hours later. हाँ, तो सबसे पहली बात, मुझसे एक गलती हो गई। जो मैंने स्टेपनी निकाली थी वो मुझे, मतलब जो टायर पंक्चर था, जो मुझे रखना चाहिए था घर पे या फिर कहीं और, या फिर उसी डिक्की में कार की, मैंने उसे फिर से फिट कर दिया कार में। अब जो मैंने मेहनत की, यहाँ पे दिखा दे ज़रा एडिटर, मैं तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ। ये सब मुझे फिर से करना पड़ेगा। हाँ, ये मुझे फिर से करना पड़ेगा। शिट शिट, यस, करना पड़ेगा। और मम्मी बोल रही है कि तूने फास्ट चलाई होगी गाड़ी, खड्डे में डाल दी होगी गाड़ी फास्ट चलाते हुए, या तो कांच पे चलाई होगी, ये सब। और ये फालतू रीजन था। मतलब इतना सब कुछ जो मैंने किया, ये मुझे इसके वजह से करना पड़ा। इसके चलो, कंटेंट तो मिल गया। बाय बाय। बाय बाय। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, और आपकी भी ऐसी फूटी किस्मत ना हो इसलिए लाइक भी करना। बाय बाय।